रानीगंज में ज्वेलरी शॉप में चोरी की बड़ी कोशिश नाकाम, अलार्म बजते ही भागे चोर। पश्चिम बंगाल के रानीगंज से एक सनसनीखेज खबर सामने आ रही है, जहां चोरों ने एक चोरी की घटना को अंजाम देने की कोशिश की। घटना रानीगंज के व्यस्त इलाके NSB रोड की है, जहां स्थित शिवांजलि ज्वेलरी दुकान को चोरों ने अपना निशाना बनाने का प्रयास किया। हालांकि दुकान में लगे आधुनिक सुरक्षा तंत्र के कारण चोर अपने मंसूबों में कामयाब नहीं हो सके। मिली जानकारी के अनुसार घटना आज तड़के की है। शिवांजलि ज्वेलरी दुकान के मालिक सोमेश राय ने बताया कि चोर दुकान की छत के रास्ते अंदर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। जैसे ही चोरों ने सेंधमारी शुरू की, दुकान के भीतर लगा एंटी थेफ्ट अलार्म जोर जोर से बजने लगा। अलार्म की आवाज सुनकर चोरों के होश उड़ गए और वे पकड़े जाने के डर से फौरन मौके से भाग खड़े हुए। दुकान मालिक ने तुरंत इस घटना की सूचना रानीगंज थाना को दी। सूचना मिलते ही रानीगंज पुलिस की टीम मौके पर पहुंची और घटनास्थल का मुआयना किया। पुलिस ने मामले की गंभीरता को देखते हुए जांच शुरू कर दी है। फिलहाल दुकान और आसपास के इलाकों में लगे CCTV कैमरों की फुटेज खंगाली जा रही है, ताकि अपराधियों की पहचान की जा सके। চেষ্টা করেছিল, সেই জন্য পুলিশকে আমরা ইনফর্ম করেছি। পুলিশ এসে আমাদের আচ্ছা, কিছু কি তারা কিছু হাতিয়ে নিতে পেরেছে? এটা কি? না কি করে জানলেন এটা? কি করে বুঝলেন? কি করে বুঝলাম, এটা সিমটম থেকে বুঝলাম আর কি। আচ্ছা, ট্রাই করেছিল আমরা। তারপর তারপর পুলিশকে কল করেছি, পুলিশ সাথে সাথে এসে সহযোগিতা করেছে। কখন হয়েছিল এটা? বলবে না বলবেন। তার মধ্যে কিছু সন্দেহজনক বা কিছু কাউকে কিছু বোঝা গেছে? না, সন্দেহজনক হয়ে যায়। কি নাম আপনার? আমার নাম সমরেশ রায়, কে দোকানের কে? দোকানের ওনার। रानीगंज से खास बात इंडिया संवाददाता फैजान सिद्दीकी की खास रिपोर्ट।